नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको फेरोसिन सिरप के बारे में बताऊंगा जो बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा ये सिरप है। दोस्तों होम्योपैथिक में आता है। तो मैं डॉक्टर रजनीश, आपको मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल घंटी को भी दबाएं ताकि मैं कोई भी नया वीडियो बनाऊं तो आपके पास नोटिफिकेशन चल जाए और आप उस वीडियो को देख सकें। थैंक यू। दोस्तों ये फेरोसिन सिरप बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा ये सिरप है। जैसे मान लीजिए किसी बच्चे को बुखार हो जाता है, खांसी है, कफ निकलता है, हमेशा खांसते रहता है, तो बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा ये सिरप है। आप उसे दे सकते हैं। दोस्तों ये जैसे मान लीजिए ठंड और गर्म के चलते सर्दी लग जाता है, सर्दी में ज़्यादा कफ होता है, हमेशा छींके आता है किसी बच्चे को, तो आप इस यानी सिरप को दे सकते हैं। और काफ़ी दिनों से बुखार है और बुखार ठीक नहीं होता है, तो आप इस मेडिसिन को यानी इस सिरप को आप बच्चे को दे सकते हैं। दोस्तों ये बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा ये सिरप आता है। दोस्तों हेप्टेको कंपनी का आता है, फेरोसिन नाम है इसका, ठीक है। दोस्तों अब चलते हैं कि इस सिरप को आप जैसे ही किसी बच्चे को देते हैं बुखार में, तो बुखार में जब देते हैं तो थोड़ा सा ये सिरप जो होता है थोड़ा सा चढ़ाता है बुखार को, उसके बाद धीरे धीरे बुखार ठीक होने लगती है। अब दोस्तों चलते हैं कि मेडिसिन आपको कहाँ से मिलेगी। दोस्तों ये किसी भी होम्योपैथिक शॉप पे आप जाइएगा तो ये आपको फेरोसिन सिरप मिल जाएगा, हेप्टेको कंपनी का। दोस्तों आप चलते हैं कि इस यानी सिर्फ कितने की आपको मिलेगी होम्योपैथिक शॉप पे। दोस्तों ये 65 रुपये का मिलेगा और 60 ml का फाइल है। अब चलते हैं दोस्तों कि यानी सिरप को कैसे आपको यूज करना है, यानी कैसे आपको देना है। दोस्तों यदि बच्चा है तो बच्चे को आपको एक से यानी 1 चम्मच आधे कप पानी में गुनगुने करके देना है। जैसे मैंने आपको इसमें देखिए लिखा हुआ है, अच्छा से इसमें देखिए। अगर आपको समझ में नहीं आया तो आप इसको पढ़ लीजिएगा। हिंदी में पढ़ना चाहते तो आपको हिंदी में भी लिखा हुआ है, और इंग्लिश में पढ़ना चाहते तो आपको इंग्लिश में भी अच्छा से लिखा हुआ है कि कितना इसमें मेडिसिन डाली हुई है और इसको कैसे आपको लेनी है, ठीक है। दोस्तों यहाँ लिखी हुई है कि बड़ों को यानी बड़ों के लिए आपको 1 चम्मच देना है डायरेक्टली, और बच्चों को गुनगुने पानी में यानी 1 चम्मच डाल के 3 से 4 टाइम आपको पिलाना है। और बड़ों के लिए 3 से 4 टाइम, और छोटे बच्चों के लिए भी 1 चम्मच गुनगुने पानी में डालकर आपको पिलाना है। यदि बुखार है तब भी आप गुनगुने पानी में दीजिएगा, और सर्दी है, जुकाम है, तब भी आपको एक गुनगुने पानी में ही आपको देना है। और फिजिशियन को आप डायरेक्ट भी दे सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये सर्दी बुखार खांसी के लिए बहुत ही अच्छा ये सिरप है। आप किसी भी वक्त यानी बुखार सर्दी हो तो आप इस सिरप को दे सकते हैं। तो आपको समझ में आ गया कि आपको इसको कैसे देना है। बड़ों के लिए 1 चम्मच देना है 3 से 4 टाइम, और छोटे बच्चों के लिए भी आपको गुनगुने पानी में 1 चम्मच यानी ठेपी से भी आप दे सकते हैं। 1 ठेपी लेकर गुनगुने पानी में यानी आप दे सकते हैं 3 से 4 टाइम। तो दोस्तों जैसे ही आप दीजिएगा तो देखिएगा 1 से 2 दिन में आपका बुखार, चाहे सर्दी, चाहे खांसी, चाहे कफ हो, धीरे धीरे ठीक होने लगेगा। तो आप याद रखिएगा, बुखार होगा यदि आप बुखार में सिरप को दीजिएगा तो थोड़ा सा बुखार चढ़ाएगा, उसके बाद धीरे धीरे ठीक होने लगेगा। तो आपको याद होना चाहिए। तो दोस्तों आपको समझ में आ गया कि यानी फेरोसिन सिरप को कैसे आपको देनी है। दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को नीचे एक लाइक का बटन है, तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक कर दीजिएगा। नीचे सब्सक्राइब का बटन है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और आपको कुछ भी बीमारी हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, नीचे कमेंट का एक बॉक्स दिया हुआ है। और इस वीडियो को आप शेयर भी कर दीजिएगा ताकि और लोगों को भी मदद मिल सके। और नीचे मेरा डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर है, आप मुझे व्हाट्सअप कॉल भी कर सकते हैं, कुछ भी दिक्कत हो तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।